हे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस फिजिट स्पिनर की। तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड चल रहा है, तो हमने भी सोचा कि आज इस फिजिट स्पिनर को ऑर्डर किया ही जाए। तो अमेज़ॉन से हमने इसको ऑर्डर किया। आप यहाँ देख सकते हैं, जैसे ये अमेज़ॉन की आपको यहाँ ब्रांडिंग मिल जाती है, और अमेज़ॉन की ब्रांडिंग के साथ यहाँ आपको अच्छी पैकेजिंग मिलती है। छोटा पैकेज है, पर ये अंडर बजट फिजिट स्पिनर है जो कि मैंने खरीदा 112 में ही। इसमें आपको 98, 82 और बहुत सारे वेरिएंट प्राइस में मिल जाते हैं। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। साइड में और बात करते हैं स्पिनर की। तो यह स्पिनर काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है ये स्पिनर। तो इसके अंदर अपने आप खोल लेते हैं हम, तो आ जाते हैं हमारे स्पिनर। तो काफ़ी हैंडी है फिजिट स्पिनर, और काफ़ी अच्छा है। इसको मूव कर सकते हैं कहीं पे भी रख के, यहाँ रख के। काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया इस पे। पास से देखने में काफ़ी अच्छा है। इसके बीच में बॉल बेयरिंग है, जिससे कि ये मूव करता है। और मतलब स्ट्रेस रिमूवल काफ़ी सही बोला गया इसको कि हाँ ये स्ट्रेस रिमूवल है, रियली में स्ट्रेस रिमूवल है। और बहुत ही मज़ा आती है इसको घुमाने में, तो आप इसको घुमा सकते हैं। यहाँ पे इसका क्विक रिव्यू दे दे रहा हूँ मैं। ये ऐसे मूव करता है और मूव करता ही जा रहा है। तो अगर आप इसको रोकना चाहते हो तो घुमाओ, रोक लो, घुमाओ, रोक लो। तो यहाँ पे था इसका शॉर्ट सा रिव्यू, और दिखाते हैं इसके कुछ ऐसे अच्छे शॉर्ट्स आपको। दोस्तों ये था एक शॉर्ट सा रिव्यू आपके इस फिजिट स्पिनर का। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि हमने मुश्किल से आपके लिए अनबॉक्सिंग की है, और उतनी भी मुश्किल नहीं, पर हाँ थोड़ी बहुत मेहनत हमने की है। तो प्लीज़ इसे प्लीज़ अप्रिशिएट करिए, लाइक करिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, और हाँ हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा। अगली वीडियो तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।